तमाम खत जो लिखे गए थे प्रेम पर, वे सब के सब दफना दिए गए हैं। कैद के आखिरी दरवाजे बंद किए जा चुके हैं। कविताओं में अब चिड़िया गाती नहीं, रोती हैं। चौखट और किवाड़ को जोड़े रखते हैं लोहे के पेच। हम प्रेम से जुड़े थे, प्रेम लोहा है, लोहा ही लोहे को काटता है जैसे दुख। कवि धूमिल ने सही कहा है, लोहे का स्वाद लोहार क्या जाने, घोड़े से पूछो जिसके मुंह में लगाम है। मैं कहती हूं कवि की कविताओं में मत देखो प्रेम, देखना हो तो उसके जीवन में झांको, जहां वो सिर्फ प्रेमी है। मैं कवि होने से पहले प्रेमी हूं ही कहते हुए मुझे खुद पर गर्व है। प्रेम मेरे हिस्से आया खुद ही, इससे बेहतर और क्या होता भला जीवन में। यह अलग है कि दुख पड़ोसी है उसका, अवसर मिलते ही न्योत देता है उसे। मुझे सुख ने दौड़ना सिखाया और दुख ने चलना। जीवन दौड़ते जाने का नाम नहीं, वो तो चलते जाना है आहिस्ता आहिस्ता। ये सच है कि जीवन कितना भी बड़ा हो, हम सब दुखों से बोझिल हैं। और प्रेम चाहे जितना भी अल्पावधि हो, उससे मिले क्षण भर के सुख सारे दुखों के मलहम है। मैं करती रहूंगी प्रेम अपने आखिरी वक्त तक, और अपने आंसुओं के नमक से कविताओं में स्वाद भरूंगी। मैं मरते हुए लिखूंगी कविता मेरे हलक में अटकी हुई आखिरी हिचकी होगी। दिव्या श्री जी की कविता है, प्रेम के तुम्हारे सारे के सारे। कैसी लगी आपको? चलिए इश्क करते हैं, एक जिंदगी।